हेलो गुड मॉर्निंग गाइस। देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं। ये मेरे उसके बाद इधर हम लोग लगाने जा रहे हैं। पूरा हर जगह तो इधर मकई लगा हुआ है, लेकिन मकई अच्छा से नहीं उगने के कारण अब हम लोग इसमें लगा दे रहे हैं मूली और मटर। इसमें मटर लगाने और मूली लगाने का प्लान देखो इसका है। मैं काम तो बहुत अच्छा से कर रही है। तो देखिए गाइस, काफ़ी देर के बाद हम लोग लगभग आधा काम कर चुके हैं और आधा काम अभी बचा हुआ है, जैसा कि आपको दिख ही रहा होगा। मेहनत तो बहुत ज़ोर से हो रहा है। तो देखिएगा अब लगभग पूरा हम लोग काम कर लिए हैं। अब थोड़ा सा बचा हुआ है और 5 मिनट लगेगा।